खबरों को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। बदमाशों ने गैस कटर से एटीएम काटकर 2 लाख चुराए। बैंक सायरन बजने से बड़ी वारदात होने से बची। जिले के बासोड़ा चौराहे पर शुक्रवार रात्रि में चोरों ने एटीएम तोड़ के 2 लाख रुपए की चोरी की। वहीं 2 एटीएम और तोड़ने का प्रयास किया लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाए। बासोड़ा थानाधिकारी विनोद मेनारिया ने बताया कि प्रहलाद जाट पिता हीरालाल जाट निवासी केसरखेड़ी तहसील बदेसर ने बासोड़ा थाने में चोरी की रिपोर्ट कानूनी कार्रवाई करने हेतु दर्ज करवाई, जिसमें बताया गया कि प्रार्थी की दुकान ई मित्र एवं वक्रांगी एटीएम बासोड़ा चौराहे पर स्थित है, जिसने दिनांक 26 नवंबर को रात्रि करीब 2 बजे अज्ञात चोरों के द्वारा अनधिकृत रूप से दुकान में प्रवेश कर चोरी करने की नीयत से वहां लगे सीसीटीवी कैमरे एवं लाइट आदि को बंद कर दिया और गैस कटर से एटीएम को काटकर उसमें से लगभग 2 लाख रुपये चुरा ले गए। गैस कटर से एटीएम काटने पर पूरा एटीएम जलकर नष्ट हो गया, जिससे काफ़ी नुकसान हुआ है। बासोड़ा चौराहे पर ही स्थित स्टेट बैंक का एटीएम भी लगा हुआ है, उसमें भी चोरों ने गैस कटर लगाकर चोरी करने का प्रयास किया परंतु असफल रहे। पास में ही बैंक ऑफ बड़ौदा का एटीएम लगा हुआ है, जिसमें चोरों के द्वारा गैस कटर लगाकर काटने लगे तभी सायरन बज गया, जिसके कारण चोर वहां से भाग गए, जिससे बड़ी वारदात होने से बच गई। चोरों के द्वारा बासोड़ा चौराहे पर यूनिस के वेल्डिंग की दुकान से गैस सिलेंडर एवं ऊपर लगी मीटर की घड़ी व घड़ी का पाइप काटकर चोरी कर ले गए। रात्रि में करीब 2 बजे बैंक ऑफ बड़ौदा के सायरन बजने पर बासोड़ा पुलिस तुरंत ही मौके पर पहुंची, जिसके कारण चोर बड़ी वारदात को अंजाम नहीं दे पाए। अब पुलिस क्षेत्र के सीसीटीवी कैमरों को खंगाल रही है ताकि वारदात का खुलासा कर सके।